हेलो गाइस, मैं निहाल और आप देख रहे हैं निहाल ट्रिक। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। हेलो गाइस, तो गाइस आज की इस वीडियो में हम बताने वाले हैं जियो साउंड प्रॉब्लम से रिलेटेड। जी हाँ दोस्त, बहुत सारे लोग, या मैंने पिछले वीडियो में बनाया था तो बहुत सारे लोग उल्टा सीधा बोल रहे थे या कोई नाइस कोई वगैरह जो भी हो, तो जिसको समझ में नहीं आ रहा था। तो गाइस आज के इस वीडियो में हम बताने वाले हैं जियो साउंड प्रॉब्लम। बहुत सारे लोग यूट्यूब देखते हैं या सीरियल देखते हैं या ऑनलाइन मूवी देखते हैं तो उनको साउंड की प्रॉब्लम आती है, या किसी का फोन आता है या रिंगटोन प्रॉब्लम होती है तो साउंड प्रॉब्लम होती है। तो गाइस आज की इस वीडियो में हम बताएंगे कि उसका सोल्यूशन क्या है, साउंड प्रॉब्लम। हाँ, वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब करने से हमारी नेक्स्ट वीडियो आपको मिलती रहेगी। तो आज आपको बताते हैं जियो साउंड प्रॉब्लम से रिलेटेड क्या है। तो गाइस अगर आपके भी फोन में जियो साउंड प्रॉब्लम है, रिंगटोन प्रॉब्लम है या कोई भी साउंड प्रॉब्लम है तो आपको क्या करना है, सिंपली पहले जियो सिम का फोन में से आपका सिम निकालना है। ठीक है, सिम निकालने के बाद आपको फिर से रिस्टार्ट करना है। रिस्टार्ट करने के बाद आपको सेटिंग में जाना है। ठीक है, सेटिंग में जाने के बाद आपको क्या करना है कि फोन को रीसेट करना है। फोन को रीसेट याद कर लीजिए, फोन को रीसेट करके जियो फोन को रीसेट करें। जी हाँ दोस्त, बिना सिम निकाले रीसेट मत कीजिएगा क्योंकि आपका सारा कॉन्टेक्ट नंबर डिलीट हो जाएगा। इसलिए आप पहले सिम निकालें, सिम निकालने के बाद आप फिर से उसको रीसेट करें। रीसेट करने के बाद आप फिर से फोन को सिम लगा करके आप यूज कर सकते हैं। इससे आपको क्या होगा कि इससे आपका जो है साउंड प्रॉब्लम वो ठीक हो जाएगा। इसके बाद जाने के बाद आप सेटिंग में जाएं। सेटिंग में जहां से रिंगटोन सेटिंग है, साउंड सेटिंग है, वहां पे जाके आप वॉल्यूम फिर ऊपर कर ले, आपका फोन ठीक हो जाएगा। ये जानकारी आपको कैसे लगी हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और हाँ, वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तब तक के लिए